प्रश्न तुमचे उत्तर आमचे मुस्लिम समाजातील मुलींना शैक्षणिक प्रवाहात आणण्यासाठी शालेय शिक्षणासोबत अद्ययावत शिक्षणाची सुविधा उपलब्ध व्हावी या उद्देशाने आयडियल एज्युकेशनल अँड सोशल वेलफेअर सोसायटीच्या वतीने सुरू करण्यात आलेल्या कॉम्प्युटर सेंटरचे उद्घाटन युवा नेते कुणाल दराडे यांच्या हस्ते करण्यात आले तर कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी मौलाना काझी अहमद शाह रेहमानी हे होते बदलत्या काळानुसार मुलींनी व्यावसायिक शिक्षण घेणे गरजेचे असून शिक्षणाशिवाय मानवी जीवनात क्रांती होऊ शकत नाही असे उद्गार कुणाल दराडे यांनी व्यासपीठावरून बोलताना काढले प्रत्येकाने चांगले आणि दर्जेदार शिक्षण घेऊन समाज परिवर्तन घडवावे बदलत्या गरजेनुसार शैक्षणिक बदल, बदल आणि धोरण समाधाने स्वीकारावे विशेषतः मुलींसाठी संस्थेच्या संचालकांनी घेतलेला पवित्रा कौतुकास्पद असल्याचे अध्यक्ष भाषणातून काझी यांनी सांगितले कार्यक्रमाचे प्रास्ताविक संस्थेचे सचिव मौलवी रईस सर यांनी केले तसेच यावेळी शहरातून विविध शाळेत प्रथम द्वितीय आणि तृतीय क्रमांक पटकावणाऱ्या विद्यार्थ्यांना मान्यवरांच्या हस्ते ट्रॉफी सन्मान चिन्ह आणि भेटवस्तू देऊन गौरव करण्यात आला यावेळी प्रमुख पाहुणे म्हणून प्रसिद्ध कवी अश्फाक अन्सारी शहर काजी सलीमुद्दीन मिस्वाही मुख्याध्यापक शेख शकील सर उद्योजक दस्तगीर शेख आलमगीर शेख अय्यूब शहा एजाज शेख आदी उपस्थित होते कार्यक्रम के निजन यासीन अब्दुल अजीज सिद्दीक मोमिन सर एम मुबिन अखलाक अंसारी जियाउल्ला फारूकी मुश्ताक पटेल जाबीर अंसारी सर लोकतंत्र आदिश्रमलेटीन हुसैन शेख यवलाइडियल एजुकेशनल सोशल एंड वेलफेयर सोसायटी की जानिब से दो प्रोग्रामों का इनका किया गया था अलहमदुल्ला शहरी यवला के स्कूलों के हेड मास्टर्स और मुख्तलिफ शोबे की शख्सियात ने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया हम उन तमाम का पहले तो शुक्रिया अदा करते हैं और जिन लोगों ने हमारे इस प्रोग्राम के लिए तामे में कदम सुखन है जो हमारी आनत की है हम उनके शुक्रगुजार हैं और हमारी दावत पर लपैक कहते हुए इस प्रोग्राम के अंदर मोहतरम काजी साहब दस्ते सुरेगा वाले मोतरत सदर प्रोग्राम में शिरकत की इस तरीके से काजी शहर और मुख्तलिफ़ लोगों ने यहाँ पे शिरकत की है और इस प्रोग्राम की सराहना भी की है हमारा जो मकसद था आज हमें इस प्रोग्राम को देखने पर ऐसा लगने लगा है कि शहर योला में हम अपनी सोसाइटी की जानी जो काम करना चाहते हैं कुछ ऐसे अफराद हैं जिनके अंदर काम करने की तमन्ना है एनत करने की तमन्ना है लालसा है हम उन तमाम के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने इस सोसाइटी के लिए अपनी आनत का वादा किया है खसूस आलमगीर सेठ दस्तगीर सेठ और हमारे जो दराड़े साहब ने यहाँ पर ऐलान किया है हम उनके शुक्रगुजार हैं साथ ही और भी बहुत सारे लोगों ने जब हम यहाँ पर आए तो इस प्रोग्राम के लिए पूरा तान करने की कोशिश की है सोसाइटी का एक ही मकसद है कि हमारे यौला शहर के नौनिहाल हमारे शहर के बच्चे जो है तालीम से आरास्ता होकर आगे तरक्की हासिल करें हमने एक और प्लान बनाए इन शाह आने वाले साल में हो सकता है अल्लाह हमारी मदद करे अब योला वालों का तान रहा तो साइंस कॉलेज का आगाज़ भी हम करने जा रहे हैं साथ ही हमने एक और ऐलान किया है कि जिस तरह सोसाइटी ने यौला में कंप्यूटर सेटअप को लगाया है इसी तरीके से एक सेटअप गर्ल्स हाई स्कूल जब बन जाएगी तो वहाँ पर भी आइडियल एजुकेशनल सोशल वेलफेयर सोसाइटी की जानब से हम वहाँ पर भी कंप्यूटर सेंटर को लगाने की ख्वाहिश रखते हैं और उम्मीद करते हैं कि जब वो तमीर हो जाएगा काम उसका तो वहाँ पर भी एक सेंटर हमारी जानब से होगा इसी तरीके